हेलो एवरीवन, आज हम बनाने जा रहे हैं लेटी। इसे बेसन का शीरा भी कहा जाता है। ये ठंडी के मौसम में कोल्ड एंड कफ से आपको राहत देता है। तो चलिए लेट्स चेक आउट द रेसिपी। पैन में 1 टेबलस्पून घी डालें, फ्लेम धीमी आंच पे रखें। अब इसमें 1 टेबलस्पून बेसन ऐड करें। बेसन को हमें ब्राउन होने तक भुनना है। बेसन एंटीऑक्सीडेंट्स का एक पावर हाउस है जो आपकी नसल ट्रैक को क्लियर करता है। ऑल्सो इसमें विटामिन B1 है जिससे हमारी बॉडी को एनर्जी मिलता है। अगर बच्चे कम खाना खा रहे हैं या नहीं खा रहे क्योंकि खांसी से गला खराब है तो ये फिलिंग भी होता है, एट द सेम टाइम इजी टू स्वॉलो। ये रनिंग नोज के लिए एक शॉर्ट नुस्खा है। बेसन भुन चुका है। अब हम इसमें 1 ग्लास दूध डालते हैं। दूध उबलने तक हमें इसे पकाना है ताकि बेसन और दूध अच्छे से मिक्स हो जाए। पिंच ऑफ हल्दी। हल्दी अपने एंटी इंफ्लेमेटरी एंड एंटी बैक्टीरियल गुणों के लिए जाने जाते हैं जो सर्दी से राहत दिला सकते हैं। अब हम इसमें 1.5 टीस्पून शुगर डालेंगे। आप चाहें तो जैगरी भी डाल सकते हैं। आइडियली इसे गरम गरम सर्व करना चाहिए और रात को सोने से पहले पीना चाहिए। इससे आपको अच्छी नींद भी मिलती है। एंड आवर लेटी इज रेडी टू बी सर्व्ड। ध्यान रखें, इसे पीने के बाद पानी बिल्कुल ना पिए। थैंक यू एवरीवन। डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल।